इस वेंटिलेटर को ऑपरेट करने के बारे में सीखेंगे। तो इसको ऑपरेट करने के लिए हमें सबसे पहले सीखना होगा कि वेंटिलेटर में ऑक्सीजन सप्लाई चालू है या नहीं, जिसके लिए ये इंडिकेशन नॉब है। जैसे ही वेंटिलेटर को ऑन करेंगे तो ये इंडिकेशन नॉब प्रॉपर ग्रीन रहना चाहिए। अभी देख पा रहे हैं कि इंडिकेशन नॉब रेड हो गया, तो इसके लिए इसमें ये पता चल रहा है कि ऑक्सीजन नहीं जा रहा है। तो ऑक्सीजन सप्लाई को पहले ऑन करना होगा, तो जो कि हम इधर से ऑक्सीजन सप्लाई ऑन करेंगे। अभी यहाँ से ऑक्सीजन सप्लाई चालू करने के बाद आप देख रहे हैं कि इसका इंडिकेशन ग्रीन हो गया और वेंटिलेटर हमारा ऑन है। अब इसको सेट करने के लिए आपको हॉस्पिटल से दी गई जानकारी कि आपको कितना परसेंट FiO2 बताया है, 60% या 100%, कितना ब्रीथ रेट रखने के लिए बोला है, 12 ब्रीथ या 8 ब्रीथ या 10 ब्रीथ या 11 ब्रीथ। इसके बाद मिनट वॉल्यूम, ये नॉब है आपका मिनट वॉल्यूम का, तो मिनट वॉल्यूम आपको सेट करना है। इसमें सीखने वाली बात ये है कि मिनट वॉल्यूम में दो कलर आपको दिखाई दे रहे हैं, एक डार्क ब्लू कलर, एक स्काई ब्लू कलर। तो डार्क ब्लू कलर है वो जो है FiO2 100% का, जो कि बाहर के साइड में है, और स्काई ब्लू कलर है वो है 60% FiO2 का, जो कि स्काई ब्लू कलर है, और उसको मिनट वॉल्यूम में अंदर की साइड में रखा है। तो अंदर की साइड में जो भी हम नंबरिंग को सेट करेंगे वो 60% FiO2 पे सेट होगी, और बाहर की नंबरिंग जो भी सेट करेंगे वो 100% FiO2 की होगी। तो अभी डॉक्टर ने बोला है कि आपको FiO2 100 पे रखना है, ब्रीथ रेट 11 पे रखना है, और मिनट वॉल्यूम आपको बोला 4.5 करिए। तो 4.5 हमें 100 का यानी कि बाहर वाली रीडिंग का सेट करना है। तो बाहर वाली रीडिंग पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं 4.5 यहाँ जाएगा। अब क्योंकि ये 5 हो गया और 4.5 ये हो गया, तो 4.5 पे हमने मिनट वॉल्यूम को सेट किया, ब्रीथ रेट को हमने 8 सेट किया, और फ्रीक्वेंसी यानी कि FiO2 को हमने 100 पे सेट किया। आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं टेस्ट लंग हमारा इन सेटिंग्स पर वर्क कर रहा है। अब यदि हमारे द्वारा की गई सेटिंग प्रॉपर है और टेस्ट लंग सही वर्क कर रहा है, तो इस टेस्ट लंग को हटाकर ET ट्यूब से कनेक्ट कर देंगे अपने वेन सर्किट को। इस तरीके से हमने टेस्ट लंग को हटाया और इसे ET ट्यूब के साथ कनेक्ट कर दिया। थैंक यू वेरी मच।